नमस्कार। शिवा लेबोरेटरी के रेड पॉलिश जो रेडीमेड इसका एक बना बनाया रहता है और आज हम चिंतामनगंज रौनक फर्नीचर में हैं और अपना इसका डेमो करवा रहे हैं और ये मिस्त्री जी करेंगे और डेमो करने के बाद में क्या रिजल्ट आएगा आप लोग वीडियो में बने रहें रिजल्ट देखने के लिए। अभी हम जो रेडीमेड पॉलिश रेड है उसका भी डेमो करवा दिए हैं और ये मिस्त्री जी हुए पॉलिशमैन और उसका रिजल्ट ये खुद बताएंगे अपने मुंह से क्या कैसा है। बताइए मिस्त्री जी। ठीक है, इसका कलर भी लाइट शाइनिंग जो है मस्त है। कस के बोलिए कि सबको आवाज पहुंचे। बोलिए जोर से कि आवाज सबको पहुंचे। जोर से बोला। अच्छा है कलर इसका बहुत ठीक है, शाइनिंग भाई इसका बढ़िया है। सूखने में भी कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, शाइनिंग मस्त है। ये हमारे ऑनर हुए दुकान का फर्नीचर का। सर एक बार आप आगे आ जाइए। सर कैसा लगा आपको हमारा ये रेडीमेड पॉलिश? सर आपका तो बहुत अच्छा है, देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है, सूखने में भी थोड़ा जल्दी ही सूख जाता है। अच्छा, इसका रेड लाइट जो है ना अभी अच्छा है, अभी एक कोट में इतना आ रहा है, अगर डबल मरा जाएगा तो पॉलिसी से भी अच्छा लगेगा। अब अपने तरफ से और सब जो फर्नीचर वाले जो पॉलिश यूज करते हैं उनके लिए आप क्या बोलना चाहते हैं? हम कहेंगे कि शिवा का आप लोग यूज़ कीजिए, वो बहुत अच्छा है जी। आप डेमो देख ही रहे हैं, हम लोग अभी करके दिखा रहे हैं जी। चलिए धन्यवाद सर इतना करने के लिए, धन्यवाद सर।